नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल टेक बैलेंस पर। दोस्तों हमारे पास एक डेल का लैपटॉप है, उसकी बॉटम बॉडी को हम रिप्लेस करेंगे। लैपटॉप का मॉडल नंबर है डेल इंस्पिरॉन N5110। इसकी बॉटम बॉडी को हम रिप्लेस करके दिखाने वाले हैं आपको वीडियो में। दोस्तों मेरे साथ वीडियो में बने रहिए, आइए देखते हैं कैसे रिप्लेस करना है। दोस्तों ये पार्ट है, इसके बॉटम केस है। मैंने इसे ऑनलाइन ऑर्डर किया है। आइए मैं इसे ओपन करता हूँ। मैंने इसे ओपन करके चेक किया था। आइए आप लोग के लिए ओपन कर देता हूँ एक बार वापस से। दोस्तों इसकी पैकिंग कुछ इस तरह से है। आइए इसे खोल लेते हैं। दोस्तों बहुत ज़्यादा ही रैप किया है, इसे मैं साइड से निकालने की कोशिश करता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, ये इसकी बॉटम बॉडी है। जो हमारे पास पुराने लैपटॉप में बॉडी थी, उसकी बॉडी के नट्स वगैरह टूट गए थे, तो हमने ये नया ऑर्डर किया है। आइए इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। क्वालिटी भी काफ़ी ठीक ठाक लग रही है, इस तरह से आप देख सकते हैं वीडियो में। चलिए इसे खोल के रिप्लेस कर लेते हैं बॉडी को। सबसे पहले रैम निकाल लेते हैं। रैम निकाल लिया हमने। ये इसके नट मैंने ओपन करके रखे हैं। आइए कीबोर्ड के नीचे का नट भी निकाल लेते हैं। दोस्तों इस तरह से कीबोर्ड निकाल लेते हैं। ये एक लास्ट का पिन बचा है, इसे भी निकाल लेना है। तो दोस्तों देखिए, मैंने कीबोर्ड को ऊपर से इसके नॉच निकाल लिए सारे, इस तरह से। दोस्तों यहाँ पे भी नट होता है, मैंने उसे पहले ही खोल के रख लिया है। ये स्ट्रिप है। आइए इसकी बॉडी को ओपन कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, इसकी बॉडी ओपन हो गई। इसको भी साइड में रख लेते हैं। अब हमें मदरबोर्ड निकालना है। पहले ऊपर की प्लेट है, इसे भी निकाल लेते हैं। दोस्तों ये स्पीकर केबल है, इसे अनप्लग कर लेना है। ये इसका दोस्तों मदरबोर्ड है। यहाँ पे एक नट है, उसे खोल लेना है।
दोस्तों स्पीकर भी निकाल लेना है। स्पीकर निकालने के दोस्तों आपको नीचे से ऐसा स्क्रू ड्राइवर लगा के इसे उठाना रहेगा हल्के से। ठीक उसी तरह राइट साइड वाला भी। ये स्पीकर है इसका, इसे भी निकाल लिया हमने। दोस्तों बॉडी डैमेज है, इसमें आपको दिखाता हूँ क्या पार्ट डैमेज है। ये पे आप देख सकते हो ये वाला पार्ट डैमेज हो गया था, तो इसके ऊपर हम नट नहीं लगा सकते हैं, जिसकी वजह से लैपटॉप को खोलने और बंद होने में तकलीफ़ हो रही थी। यहाँ पे भी इसके पार्ट जो नट वाला हिस्सा है वो डैमेज है। तो देखिए ये हमने नया परचेज़ किया है, ठीक इसी की जगह पे इसे रिप्लेस कर देना है हमें। तो आइए इसे रिप्लेस कर लेते हैं दोस्तों। इसे मैं थोड़ा साफ़ कर लेता हूँ। पहले हमें इस तरफ का स्पीकर लगा लेना है। इसको ऊपर से प्रेस कर देना है हल्के से। ठीक उसी तरह राइट साइड वाला भी। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे हमें इससे कवर कर लेना है, क्योंकि पहले वाले बॉडी पे भी ऐसे ही था, तो जिससे यहाँ से कोई धूल वूल अंदर ना आ सके। अभी हम ये राइट साइड वाला कॉर्नर का पार्ट लगा लेते हैं। इसको स्क्रू से टाइट कर लेना है। ठीक उसी तरह लेफ़्ट साइड का भी पार्ट लगा लेंगे। दोस्तों यहाँ पे चार्जिंग स्लॉट और वीजीए केबल और एक यूएसबी दिया है। चलिए दोस्तों मदरबोर्ड लगा लेते हैं। इस तरह से रहेगा, तो इसे लगा लेते हैं दोस्तों। मदरबोर्ड को आराम से लगाइएगा। अभी दोस्तों यहाँ पे भी एक इसके नीचे वाला जो क्लिप है वो इस मदरबोर्ड से इस मदरबोर्ड को अटैच है, तो उसको भी लगा लेना है। दोस्तों ये आपको शायद कैमरे में नहीं दिखेगा।
ये हमारा स्पीकर का वायर, दोस्तों इसके ऊपर ये वाला एक पार्ट था, इसे भी लगा लेना। एलसीडी वाला पार्ट लगा लेना है। दोस्तों यहाँ पे 2 नट आएगा और यहाँ पे 2 नट आएगा। इसे इस तरह पकड़ के रखें और इसके नट लगा लेंगे बढ़िया से। ठीक उसी तरह यहाँ के भी 2 नट लगा लेंगे। लैपटॉप का एलसीडी का केबल है, इसे भी लगा लेना है। दोस्तों ये एलसीडी का केबल था जो मदरबोर्ड पे लगता है, इसे भी लगा लिया हमने। आइए दोस्तों वाईफाई केबल को भी लगा लेते हैं। यहाँ पे वाइट वाली केबल आएगी। दोस्तों इस तरह से ब्लैक वाली भी लगा लेना है। जी दोस्तों देखिए हमने दोनों केबल लगा लिए। दोस्तों अब ये अपर बॉडी लगा लेना है। ये केबल कनेक्ट कर लेना है हमें। ठीक उसी तरह ये वाली भी केबल। दोस्तों ये पावर केबल भी लगा लेना है। इसका स्क्रू लगा लेते हैं दोस्तों यहाँ पे। ठीक उसी तरह बाकी के भी स्क्रू लगा लेंगे। तीन स्क्रू।
ठीक है। आइए अब कीबोर्ड लगा देते हैं। कीबोर्ड लगा लेना है। पहले इसका स्ट्रिप लगा लेना है। अब ये पहले ये बाजू से लगाएंगे, फिर इसे ऊपर से प्रेस कर देना है। बंद कर लेते हैं। इसे उल्टा कर लेंगे और ये ड्यूटी राइटर लगा देंगे। अभी सारे नट लगा लेते हैं। दोस्तों इसे खोलते वक्त ध्यान दीजिए, 2 बड़ा नट रहता है, वो 2 बड़ा नट आपको यहाँ पे लगाना है। ये जो 2 बड़े नट हैं इसे यहाँ पे लगाना है दोस्तों। ये वाला यहाँ पे आएगा दोस्तों। अब जो बाकी के नट हैं उन्हें भी लगा लेना है। दोस्तों इसमें हमने रैम लगा लिया, सारे नट लगा लिए। अब इसे ऊपर से पैक कर देना है। ये बैटरी भी लगा लेते हैं। आइए अब चालू कर लेते हैं। देख सकते हैं आप, चालू हो गया ये दोस्तों। इस तरह मैंने आपको वीडियो में पूरा एक्सप्लेन किया है कि यदि आपके पास ये सेम मॉडल डेल इंस्पिरॉन N5110 मॉडल का लैपटॉप हो और उसके बॉटम बॉडी में कुछ इशू है, बॉटम बॉडी क्रैक हो चुकी है, बॉटम बॉडी आप रिप्लेस करना चाहते हो, तो ये वीडियो से आपको हेल्प मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दे, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दे और हाँ, नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना ना भूलें। दोस्तों मिलते हैं फिर कोई एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।